सबका वचन झूठा जा सकता है लेकिन साधु का वचन झूठा नहीं जाता है। महाराज उसी समय मैया कहने लगी नहीं मैं लौट के नहीं जाऊंगा। देवर्षि नारद बोले अगर मेरी बात नहीं मानोगी तो कोई बात नहीं है, क्योंकि मैंने वचन भी दिया। ये बात गांठ में बांध के रख लेना, अगर तुम्हारे पुत्र ना पैदा हो तो ये कुआं भी कहीं नहीं चला जाएगा, तुम भी कहीं नहीं चली जाओगी, इसमें यहाँ करके दोबारा गिर जाना लेकिन लौट जाओ। मैया आज जैसे ही चली तो देवर्षि नारद बोले हैं और कहा है और जवाब दिया है कि तुम्हारा भोजन कम खाना और शाम को सोना कम। वचन याद रखना। मैया आज चली आई और जब मैया चली आई है लेट गई आकर के, लेकिन प्यारे नींद नहीं आ रही। विधाता कब वो घड़ी आएगी, किस दिन वो घड़ी आएगी जिस दिन इस गोदी में वो पूत खेलेगा। इन्हीं ख्वाबों में लेटी है, सोचती है कब वो पुत्र पैदा होगा मेरे, जब मेरे आंगन में खुशियां होंगी। भैया इधर महाराज वो तान पात शिकार खेलने के लिए चले और जैसे ही शिकार खेलने के लिए चले एक हिरण का पीछा करते रहे। वो हिरण भागता हुआ पहुंचा, दूर लेके गया। मंत्री लौट आए, मंत्री कहने लगे महारानी महाराज तो हिरण का पीछा करते रहे, महाराज तो नहीं आए। जवाब दिया सो जाओ, हमारे पिया बहुत बलवान है, आते ही होंगे। उत्तान पाद चले, जब लौट करके आए तो सुरची कुंडी को खटखटाया, बार बार दरवाजा खोलो सुरची, बार बार कुंडी खटखटाई, लेकिन भैया वो आवाज कोई सुनने वाला नहीं, कोई सुनने वाला नहीं। अरे सुकनीन में सोई रही भैया रानी, सो रही, बार बार कुंडी को खटखटाया, सो रही हो क्या? मैंने क्या कहा? दरवाजा खोलो ना। अरे सो गई हो क्या? भैया वो आवाज सुनने वाला कोई नहीं है। उसी समय अरे जाए ख्याल सुनी को आयो कुंडी को खटखटाया, सो रही हो क्या तुम भी? लेकिन भैया सुनी थी एक ही आवाज में जग गई, एक ही आवाज में खड़ी हो गई, लेकिन दरवाजा नहीं खोला। विचार किया मेरे महाराज मेरे पास कभी नहीं आए, आज क्यों चले आए? हमें ऐसा लगता है मेरी सौत ने मुझे मरवाने के लिए भेजा है। लेकिन उत्तान पाद बोले हैं दरवाजा खोलो। सुरची सुनी थी दरवाजा खोलो, और कहूँ नीचे वाली सुन रही तो कहूँ आंटी को शर्मा बना देगी, जल्दी खोलो। समझ गई कि जब छिप के आए तो क्या किया, आ गई पास में। अरे सीढ़ियां चली निभाई पकड़िया मुलिया बल मैं अपनी जवाब दिया शिकार खेल के आए हैं। वो रानी समझ गई, रानी दिल में करे विचार, भारी भूख मेरे भजन को लगी है। जाके उठी कलेजा में हूँ जो की रोटी एक लगी है। प्यार किया, एक जौ की रोटी रखी, कोई लेकर
उस रात